अगर आपके बच्चे भी स्कूल में पढ़ते हैं तो आज की इस खबर को ध्यान से देखिएगा, और खास तौर पर अगर आपके बच्चे दिल्ली के स्कूल में पढ़ते हैं तो ये खबर डेफिनेटली आपके लिए। दरअसल एक शख्स ने एक याचिका दायर की दिल्ली हाई कोर्ट में, जहां पर उसने कहा कि उससे जो स्कूल वाले हैं वो एक्स्ट्रा पैसे ले रहे हैं एसी के नाम पर। इसको सीधे तौर पर हाई कोर्ट ने खारिज किया इस याचिका को, और कहा कि ये जो भी सुविधाएं ये अत्याधुनिक सुविधाओं में आती है, यानी कि एसी हो गया या फिर स्मार्ट क्लास हो गया, ये सारी अत्याधुनिक सुविधाओं में आती है। तो जब भी आप अपने बच्चे का स्कूल चूज करते हैं तो ये सारी चीजें आपको पहले देखनी होती है, और ये सारा बर्डन जो है वो सिर्फ स्कूल मैनेजमेंट पर नहीं डाला जा सकता। इसके लिए यानी कि जो भी एसी स्कूल वाले प्रोवाइड करें आपके बच्चों को, इसका चार्ज आप लोगों को ही देना होगा। इस पर आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा।